हेलो गाइस, अस्सलाम वालेकुम। आई होप आप सब लोग ठीक होंगे। मैं आपके लिए लाई हूँ मेथी वाली अरबी की रेसिपी। बहुत ही इजी, झटपट से बनने वाली, बहुत सबको पसंद आने वाली। हमारी फैमिली में तो सबको बहुत पसंद है। आप लोगों को मेरी रेसिपी अच्छी लगे प्लीज़ लाइक करें, शेयर करें और सब्सक्राइब करें। मैंने अरबी धो के अच्छे से काट ली है, लंबी लंबी सी काटी है। और ये थोड़ी सी कस्तूरी मेथी ले ली है, 2 चम्मच लहसुन प्याज ले लिया है मैंने। मेरी वीडियो लंबी नहीं हो इसलिए मैं पहले से ये सब कुछ करके रख लेती हूँ। जल्द से जल्द आपको बता दूँ इसकी रेसिपी से। 1 टेबल स्पून धनिया ले लेंगे हम, और मिर्चें ले लेंगे, लाल मिर्च पिसी हुई और हल्दी। उसका एक पेस्ट बना लेंगे। इतनी देर में ये हमारा हल्दी मिर्च ये लिया है हमने। इतनी देर में हमने तेल होने रख दिया है। अब हमारा तेल हो रहा है। अब इसको हम चेक कर लेंगे कि इसमें इस तेल में हमारे कच्चापन तो नहीं है। फिर हम मसाला डालेंगे और मसाला डालने के बाद बहुत अच्छे से भून लेंगे। मैं ज़्यादातर कोशिश ये करती हूँ बहुत ही अच्छी टेस्टी रेसिपी आप लोगों के साथ शेयर करूँ और बहुत ही कम समय लूँ आप लोगों का। देखिए ये हमारा मसाला भून रहा है। मसाले को तब तक भूनना होता है जब तक कि ये जो है फटा सा नहीं हो जाए, तेल नहीं छूट जाए। अभी मुझे ऐसा लग रहा है कि थोड़ा देर और मसाले को पकना चाहिए, तो मैंने इसमें थोड़ा सा पानी ऐड किया है और हम उसको खूब भून लेंगे। भूनने के बाद क्या करेंगे, हम खूब अच्छे से इसको भून लेंगे। भूनने के बाद क्या करेंगे, इसमें अरबी डाल देंगे। जब तक हमारा मसाला अच्छे से नहीं भुनेगा तब तक नहीं डालेंगे। जब हम देखेंगे कि हमारा मसाला बहुत अच्छे से भुन गया है, इसमें से हल्दी की कच्चेपन सब निकल चुका है, अब हम क्या करेंगे, अरबी जो हमने कट के लंबी लंबी सी काट ली थी, इसको क्या करेंगे, इसमें डाल देंगे। डालने के बाद इसको थोड़ा सा खूब अच्छे से चला लेंगे। चलाने के बाद क्या करेंगे, इसको डालकर खूब भून लेंगे। भूनने के बाद क्या करना है, हमने कस्तूरी मेथी ली थी वो भी हम इसमें ऐड कर देंगे और नमक डाल देंगे, क्योंकि मैंने नमक नहीं डाला था, मैं नमक बाद में डाल दूँगी। हम नमक डालने के बाद क्या करेंगे, अब हम क्या करेंगे, कस्तूरी मेथी डाल देंगे इसमें, जो हमने इसमें ये नहीं निकाली थी। बहुत ही शानदार अरबी की सब्ज़ी है, मेथी वाली अरबी। बहुत अच्छी लगेगी आपकी फैमिली में, बच्चों को सबको बहुत पसंद आएगी। इसकी खुशबू इतनी अच्छी होती है ना जब बनाती हूँ तो सब पूछते हैं कि क्या बन रहा है, बहुत अच्छी खुशबू आ रही है। देखिए अब मैं इसका नमक चेक कर लेंगे, टेस्ट कर लेंगे, जिससे कि अब सब्ज़ी में या चावल में नमक ना हो तो अच्छा नहीं लगता। मुझे थोड़ी कस्तूरी मेथी कम लग रही थी तो मैंने थोड़ी सी और डाल दी। अब क्या करेंगे, नमक चेक करेंगे। देखिए नमक हमारा बिल्कुल ठीक है, देख लेंगे। अगर ठीक होगा तो, कम लगा मुझे तो थोड़ा सा और डाल दिया, और ठीक होता तो हम इसको कवर करके 1 सीटी लगा लेंगे। 1 सीटी में हमारी अरबी मेथी वाली तैयार हो जाएंगी। बहुत ही आसान, बहुत ही झटपट बनने वाली। अब मैंने सर्व कर ली है गरम गरम। इसको खाएंगे तो मज़े आ जाएंगे।